नमस्कार, मैं हूं विकास भदौरिया। 2 दूनी 4 में आपका स्वागत है। दोपहर के 2 बजने वाले हैं और ठीक 2 बजे आपको 4 अलग अलग शहरों से देश की महत्वपूर्ण खबरें हम आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले हम आपको गुरुग्राम के मेदांता हॉस्पिटल से एयर होस्टेस के साथ हुए यौन शोषण के बारे में बताएंगे। महिला ने आरोप लगाया है कि उसके साथ ये वारदात तब हुई जब वो अस्पताल में वेंटिलेटर सपोर्ट पर थी। जानकारी के मुताबिक महिला के साथ यह सब तब हो रहा था जब वो वेंटिलेटर पर बेहोशी की हालत में थी। इस दौरान वहां 2 नर्स भी मौजूद थीं, लेकिन उन्होंने भी उसके यौन शोषण का विरोध नहीं किया। इस मामले को लेकर पीड़िता महिला ने शिकायत भी दर्ज करवा दी है। फिलहाल पुलिस मामले की आगे की जांच में जुटी है। वहीं इस मामले में प्रबंधन की तरफ से कहा गया है कि वो जांच में सहयोग करेगा। इस खबर को विस्तार से बताएंगे, लेकिन अगली खबर के लिए हम चलते हैं सीधे मुंबई जितेंद्र दीक्षित के पास। धन्यवाद विकास। मुंबई से खबर है राज ठाकरे और एकनाथ शिंदे के बीच पक रही खिचड़ी की। कल शाम को डिनर पर राज ठाकरे ने इनवाइट किया था एकनाथ शिंदे को और उनके बीच काफ़ी देर तक चर्चा हुई और माना ये जा रहा है कि दोनों के बीच बीते विधानसभा चुनाव के बाद से जो खटास पैदा हो गई थी वो अब खत्म हो गई है और जल्द ही होने जा रहे बीएमसी चुनाव को लेकर दोनों मिलकर कोई रणनीति बना सकते हैं। तो इस पर हम आगे विस्तार से बात करेंगे। अब आइए लखनऊ की खबर के लिए चलते हैं पंकज झा के पास। बाहुबली डॉन मुख्तार अंसारी की पत्नी अफसा अंसारी पिछले साल भर से फरार चल रही हैं। उन पर 50,000 रुपये का इनाम भी रखा गया है। हाल ही में गाजीपुर की पुलिस ने एक अपराधियों की लिस्ट बनाई है जिसमें उनका नाम सबसे टॉप पर है। उनकी गिरफ्तारी के लिए एक स्पेशल अभियान चलाया जा रहा है। लेकिन अब से ठीक 2 साल पहले अतीक अहमद की भी हत्या हुई थी प्रयागराज में। 3 लेडी डॉन यानी अतीक अहमद की पत्नी साइस्ता, उसके भाई की पत्नी और साथ ही उसकी बहन नूरी, ये तीनों ही फरार चल रहे हैं। तो जो यूपी सरकार और यूपी के एसटीएफ का दावा हुआ करता था कि यहाँ पर हर कार्रवाई होती है, एक्शन होता है, 2 साल से तीनों लेडी डॉन फरार चल रही हैं। आखिर क्या है स्टेटस, आज इसी पर बात करेंगे। आगे चलते हैं बाबा के पास। जी पंकज जी, बात करेंगे बिहार की। बिहार में महागठबंधन में गतिविधियां तेज हो गई है। एक मीटिंग कल दिल्ली में हुई और एक मीटिंग कल यानी बृहस्पतिवार को बिहार में होने वाली है। और ये मीटिंग इसलिए महत्वपूर्ण है कि इस बार पूरे महागठबंधन के जितने भी घटक दल हैं वो शामिल होंगे। वाम दल के सभी घटक दल होंगे, साथ में मुकेश सहनी जो वीआईपी पार्टी के हैं वो होंगे और पशुपति पारस भी हो सकते हैं। तो इसी खबर पर रहेगी हमारी नज़र। लेकिन फिलहाल चलते हैं विकास के पास। शुक्रिया मनोरंजन आपका। तो गुरुग्राम से खबर क्या है वो सबसे पहले आपके सामने रख देते हैं। मेदांता अस्पताल में महिला का इलाज चल रहा था। 46 साल की एयर होस्टेस 6 अप्रैल को वेंटिलेटर पर थी। इलाज के लिए वो मेदांता हॉस्पिटल में भर्ती हुई थी। वेंटिलेटर पर रहने के दौरान यौन उत्पीड़न का आरोप इस महिला ने लगाया। घर पहुंचने के बाद 112 नंबर पर उसने कॉल किया और लीगल एडवाइजर के सामने पुलिस से शिकायत की। शिकायत के आधार पर गुरुग्राम सदर थाने में एफआईआर भी दर्ज कराई गई है। पीड़ित एयर होस्टेस ने एफआईआर में क्या कहा है वो भी आपके सामने रख देते हैं। अस्पताल के किसी स्टाफ ने यौन शोषण उत्पीड़न किया। वेंटिलेटर पर जब वो बेहोशी की हालत में थी तब उसके साथ छेड़छाड़ की गई। पीड़िता ने कहा कि बेहोशी की हालत में होने की वजह से वो विरोध नहीं कर पाई और न ही शोर मचा पाई। डिस्चार्ज होने के बाद वो डरी हुई थी और पति को घटना की जानकारी घर पहुंचने के बाद उसने दी। अस्पताल में पीड़ित मरीज 6 अप्रैल को भर्ती की गई थी। 7 दिन तक उसका इलाज चला। 13 अप्रैल को वो डिस्चार्ज हुई। वेदांता अस्पताल ने इस बीच बयान जारी कर कहा है कि हमें मरीज की शिकायत की जानकारी मिली है, हम जांच में पूरी तरह से सहयोग कर रहे हैं। पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज की भी जांच की है। जरूरी दस्तावेज भी पुलिस को उपलब्ध कराए जाएंगे। गुरुग्राम के अस्पताल में महिला के साथ यौन शोषण का, यौन उत्पीड़न का जो आरोप अस्पताल के कर्मचारी पर लगा है, यौन शोषण का जो आरोप उस महिला ने लगाया है, घटना के वक्त वो बेहोशी की हालत में थी, लेकिन उसने जब घर पहुंची तो फिर इस बारे में अपने पति को जानकारी दी। 6 अप्रैल की घटना है। छुट्टी मिलने के बाद उसने एफआईआर दर्ज कराई है। गुरुग्राम पुलिस ने इस मामले को दर्ज कर लिया है। जांच जारी है। गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में ये मामला हुआ है और मेदांता अस्पताल ने भी इस बारे में सहयोग करने की बात कही है। ये पीड़िता एक एयर होस्टेस है, एक एयरलाइन कंपनी में काम करती थी। गुरुग्राम में वो ट्रेनिंग के सिलसिले में आई थी। इसी दौरान
ट्रेनिंग के दौरान ही वो स्विमिंग पूल में होटल में जब थी वो डूबते डूबते बची और इसी वजह से उसकी हालत ख़राब हुई, जिसके बाद उसको पास के एक निजी हॉस्पिटल में ले जाया गया। बाद में इस एयर होस्टेस के पति ने मेदांता अस्पताल में इस पीड़िता को एडमिट कराया, जहां उसे वेंटिलेटर पर रखा गया और बेहोशी की हालत में हॉस्पिटल के स्टाफ ने उसके साथ यौन उत्पीड़न करने की कोशिश की। तो हॉस्पिटल में ये मामला वाकई में चौंकाने वाला है, जहां कोई भी इंसान अपने इलाज के लिए, अपने वेलबींग के लिए जाता है और वहीं पर जो देवदूत जिन डॉक्टर्स को कहा जाता है, नर्सिंग स्टाफ को कहा जाता है, अगर वो ऐसी हरकत करता है तो बेहद शर्मनाक है और खौफनाक भी है और बेहद डराने वाला है। हमारे साथ एम्स के पूर्व डायरेक्टर डॉक्टर MC मिश्रा जुड़ गए हैं, उनसे बात करेंगे। MC मिश्रा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। जब कोई व्यक्ति अस्पताल पहुंचता है तो भारी मानसिक दबाव में होता है, शारीरिक रूप से कमज़ोर होता है, इलाज के लिए जाता है, लेकिन वहाँ पर अगर देवदूत उनके साथ राक्षसी बर्ताव करे तो निश्चित रूप से उस पीड़िता के लिए या पीड़ित के लिए बहुत ही डरावना मंजर है ये। बिल्कुल, ये आपने ठीक कहा। यदि ऐसा हुआ है तो ये मैं मानता हूं कि पीड़िता ने ये अपनी शिकायत दर्ज की है पुलिस में, उसका जांच चल रही है, पुलिस पूरे इसकी कॉग्निजेंस ले चुकी है और वो जो 2 नर्सेस की भी बात कुछ सामने आई है कि वो वहाँ मौजूद थी ICU में उस समय। तो मेरे को बहुत थोड़ा सा इसमें फारफेच इसलिए लग रहा है कि वो वेंटिलेटर पे थी और होश में नहीं थी। तो इसमें कई बार डिलीरियम हो जाते हैं, कुछ दिमाग अपना देखने लगता है अनकॉन्शियस सबकॉन्शियसली, तो और उसके बाद कई बार वो याद भी आ जाती हैं चीज़ें आपको जब आप ठीक हो जाते हैं। ये कई बार हमने देखा है, अंडर इफेक्ट ऑफ एनेस्थीसिया लोग कई बार सुन लेते हैं, बोल नहीं पाते हैं। ये बड़ा अविश्वसनीय सा ये प्रकरण है कि ICU में वेंटिलेटर मरीज के साथ क्या यौन उत्पीड़न कोई करेगा। और अब तो CCTV फुटेज भी पुलिस के हवाले है, तो मैं समझता हूँ इसमें हम सभी को अस्पताल को कटघरे में हम खड़ा करें उससे पहले जांच की प्रतीक्षा करनी चाहिए। और अगर जांच में ऐसा कुछ सामने आता है तो जो भी उचित कार्रवाई है वो अवश्य होनी चाहिए उस कर्मचारी के साथ, चाहे वो सफाई कर्मचारी था या कोई सिक्योरिटी वाला था या डॉक्टर था या नर्स था, जो भी था कोई। तो लेकिन ये इसमें विश्वास आसानी से होता नहीं है कि ICU में वेंटिलेटर। हम कोशिश करते हैं डॉक्टर MC मिश्रा से फिर से संपर्क कायम करें, उनकी आवाज़ आना हमारे पास बंद हो गई है, लेकिन जैसे ही ये तकनीकी खामी दूर होगी हम फिर से उनको जोड़ेंगे। लेकिन इस बीच जो खबर है वो ये है कि गुड़गांव के मशहूर मेदांता अस्पताल में एक मेडिकल स्टाफ ने एक एयर होस्टेस के साथ, जब वो वेंटिलेटर पर थी, उसके साथ यौन उत्पीड़न करने की कोशिश की। जब वो हॉस्पिटल में थी वो बेहोशी की हालत में थी, विरोध नहीं कर पाई, लेकिन जब वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होकर गई, घर पहुंचकर उसने अपने पति से ये पूरा मामला डिस्कस किया और उसके बाद 112 नंबर पर पुलिस को कॉल करके बुलाया और अपने लीगल एडवाइज़र के साथ थाने पहुंचकर बाकायदा FIR दर्ज कराई है। हॉस्पिटल की तरफ से बाकायदा इस पर एक बयान जारी किया गया है। मेदांता हॉस्पिटल ने जो बयान जारी किया है उसमें उसने कहा है कि इस मामले में हम पुलिस का पूरा सहयोग कर रहे हैं, जो CCTV फुटेज है वो भी पुलिस को दे दी गई है और इस मामले में जो भी लीगल एक्शन बनता है वो पुलिस ले सकती है और हम भी इस कार्रवाई को आगे बढ़ाने में पूरी मदद करेंगे। लेकिन हाल ही के दिनों में ये दूसरा मामला है। इससे पहले एक और मामला आया था जब एक गर्भवती महिला अपना अल्ट्रासाउंड के लिए एक अल्ट्रासाउंड सेंटर गई थी और वहां पर उसने डॉक्टर के साथ छेड़छाड़ का आरोप लगाया था। इसके बाद वहां पर पुलिस ने मामला दर्ज किया। डॉक्टर्स का वहां कहना था कि बिना छुए अल्ट्रासाउंड संभव नहीं है और उसने छेड़छाड़ नहीं की है। और ये मेदांता वाले मामले में भी हमारे साथ डॉक्टर MC मिश्रा जुड़े हुए थे। उन्होंने ये कहा कि कई बार एनेस्थीसिया का असर होता है और ऐसे में कई बार इल्यूजन होते हैं और मरीज को कुछ बातें महसूस होती हैं, लेकिन असल में वैसा हुआ नहीं होता है। लेकिन इस मामले में CCTV की फुटेज है जो दूध का दूध और पानी का पानी कर देगी। लेकिन हाल ही में जल्दी में ऐसे कई मामले सामने आए हैं जब नर्सिंग स्टाफ या डॉक्टर्स ने मरीजों के साथ छेड़छाड़ की है। MC मिश्रा जी, हमने देखा कि हाल ही में जल्दी में ऐसे 2-3 और मामले भी सामने आए हैं जहां पर पीड़ित ने
मरीज ने शिकायत की कि उसके साथ यौन उत्पीड़न करने की कोशिश की गई या छेड़छाड़ करने की कोशिश की गई। इसमें देखो विशाल, मैं ये मानता हूं कि एक प्रोटोकॉल है हमारा जिसमें ये गाइडलाइन है कि किसी भी यंग या लेडी को हम जब एग्जामिन करते हैं किसी भी तरह से, तो एक नर्स हमारे साथ होनी चाहिए, और मरीज का रिश्तेदार नहीं, नर्स, हमारे अस्पताल की नर्स होनी चाहिए जो न्यूट्रल जिसको माना जाता है, और वो हमारे साथ होनी चाहिए। और ये हमारे लिए सेफ है। जो डॉक्टर, मेल डॉक्टर्स अगर किसी महिला का परीक्षण कर रहे हैं, तो अगर ऐसा हुआ है और उन डॉक्टर ने ये प्रोटोकॉल को फॉलो नहीं किया है, तो ये उनकी लापरवाही है, गंभीर इसके परिणाम होते हैं और इस तरह के फिर आरोप लगते हैं और जिनसे निकलना काफी असंभव सा हो जाता है बहुत बार। तो मैं ये सभी डॉक्टर्स को आपके माध्यम से सलाह दूंगा, पर्टिकुलरली पुरुष डॉक्टर हैं, मेल डॉक्टर्स हैं, कि जब भी किसी महिला का वो परीक्षण करें तो अपने साथ एक फीमेल नर्स को अवश्य साथ रखें जिससे इस तरह के आरोपों से बचा जा सके। और एक जना कोई साथ होता है तो आप गड़बड़ अगर चाहें भी तो नहीं कर सकते, ये भी एक डिटरेंट हो जाता है एक तरह से। इसमें तो खैर ये वेंटिलेटर पे, आईसीयू में और सीसीटीवी फुटेज, मैं समझता हूँ पुलिस का अगर जांच ठीक से होगी तो ये दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। लेकिन ये बड़ी अविश्वसनीय घटना है, वो भी मेदांता जैसे बहुत ही प्रतिष्ठित अस्पताल में, जो थोड़ा अविश्वसनीय है, लेकिन घटना हो सकती है। हमें पेशेंट ने जो शिकायत की है उस पर पूरा ध्यान देना चाहिए और उसको बिल्कुल लॉजिकल कंक्लूजन तक पहुंचाना चाहिए। लेकिन हम किसी को भी बिना जांच के अगर कटघरे में रखते हैं तो वो उचित नहीं होता है। बिल्कुल, तो एमसी मिश्रा कह रहे हैं कि ये घटना हो सकती है, लेकिन मेदांता जैसे बड़े हॉस्पिटल का स्टाफ इसमें अगर इन्वॉल्व है और सबूत पाए जाते हैं तो कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जानी चाहिए। लेकिन ऐसे में जो मेडिकल स्टाफ है, काम के दबाव में या समय ना मिलने की वजह से उसके ऊपर जो दबाव होते हैं, क्या उन पर भी सवाल उठते हैं। जो एमसी मिश्रा कह रहे हैं कि ऐसे में नर्सिंग स्टाफ वहाँ पर होता है, इसलिए कई बार ये घटनाएं अविश्वसनीय जरूर लगती हैं, लेकिन निश्चित रूप से जो मरीज है उसकी सिक्योरिटी, उसकी सुरक्षा, ये बहुत ज़रूरी है। तो इस खबर में फ़िलहाल इतना ही। जो भी अपडेट होगा हम आप तक इस खबर से जुड़ा हुआ मेदांता अस्पताल में और यौन उत्पीड़न से जुड़े हुए मामले को ज़रूर आप तक अपडेट के साथ पहुँचाएंगे। अब चलते मुंबई जितेंद्र दीक्षित के पास अगली खबर के लिए। धन्यवाद विकास। महाराष्ट्र के सियासी गलियारों में कल से एक सवाल पर चर्चा हो रही है कि आखिर एमएनएस प्रमुख राज ठाकरे और महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के बीच क्या खिचड़ी पक रही है। और ये सवाल इसलिए उठाया जा रहा है क्योंकि कल शाम को अचानक एकनाथ शिंदे डिनर करने के लिए राज ठाकरे के घर पहुंच गए। इस मुलाकात ने चौंकाया इसलिए क्योंकि बीते विधानसभा चुनाव के बाद से लगातार दोनों नेताओं के बीच खटास की खबरें आ रही थी। और खटास इस वजह से थी क्योंकि राज ठाकरे चाहते थे कि उनका बेटा अमित ठाकरे जिस माहिम विधानसभा सीट से चुनाव लड़ रहा था, उस सीट से एकनाथ शिंदे अपनी पार्टी के किसी उम्मीदवार को ना खड़ा करें। लेकिन एकनाथ शिंदे के जो स्थानीय नेता थे माहिम इलाके से, सदा सरवणकर, वो अड़ गए और उन्होंने कहा कि वे तो चुनाव लड़ेंगे ही, और उन्होंने चुनाव लड़ा। अब नतीजा ये हुआ कि राज ठाकरे के बेटे चुनाव हार गए। वे तीसरे नंबर पर आए जब चुनाव नतीजे थे। तो ऐसे में ये खबरें लगातार आ रही थी कि एकनाथ शिंदे और राज ठाकरे के बीच में एक खटास पैदा हो गई है। लेकिन कल जब ये मुलाकात हुई तो उसके बाद से ये माना जा रहा है कि जो दूरियां थी अब उसको खत्म करने की कोशिश हो रही है। और ऐसी कोशिश क्यों की जा रही है, इसके पीछे कारण ये माना जा रहा है कि राज ठाकरे ने अपनी सियासी ज़मीन खो दी है और उस ज़मीन को वापस करने का एक मौका उनके सामने आ सकता है, जो जल्द होने जा रहे स्थानीय निकाय के चुनाव हैं, जिसमें कि मुंबई महानगर पालिका का भी चुनाव होना है। तो ऐसे में राज ठाकरे को कोई बैसाखी चाहिए, कोई साथी चाहिए, ताकि फिर से वो अपनी पार्टी खड़ी कर सकें। लगातार राज ठाकरे की पार्टी का ग्राफ नीचे जाता रहा है। 2009 में उनके पास 13 विधायक थे, 2014 में ये घटकर 1 हो गए, 2019 में भी एक ही विधायक चुनकर आया और 2024 में 0 विधायक रह गया। तो अस्तित्व का संकट है राज ठाकरे के सामने और उसी से उबरने की कोशिश ये कर रहे हैं। इस मुलाकात के और किस तरह के राजनीतिक मायने हैं, इस बारे में बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं मेरे सहयोगी रौनक कुकड़े। रौनक, राज ठाकरे और एकनाथ शिंदे के बीच ये जो अचानक मुलाकात हुई है, इसको किस तरह से देखते हैं आप?
जी देखिए, इसमें दो चीजें महत्वपूर्ण जो समझ में आ रही है वो तो ये कि एनडीए में राज ठाकरे को जाने की इच्छा विधानसभा चुनाव के वक्त ही थी, लेकिन सबसे बड़ा अड़ंगा लगा वो एकनाथ शिंदे की तरफ से, क्योंकि कितनी सीटें बीजेपी अपने कोटे से एकनाथ शिंदे को और फिर एमएनएस को देगी, तो बीजेपी को ज्यादा से ज्यादा सीटों पर लड़ना था। ऐसे में एकनाथ शिंदे भी अपनी एक भी सीट छोड़ने को तैयार नहीं थे। ऐसे में कहा यह गया कि राज ठाकरे, आपको याद होगा कि अमित शाह से भी जाकर उन्होंने मुलाकात की थी। तो मुख्य तौर पर अब जो इसमें का बीच का रास्ता निकल रहा है, जो बीजेपी को भी मंजूर दिख रहा है, जिसमें बीजेपी का भी फायदा है। एक तो ये कि जिस वक्त महानगर पालिका के महाराष्ट्र में चुनाव होने हैं, ठीक उसी वक्त बिहार में विधानसभा के चुनाव होने हैं। और आपको ये तो पता ही है कि राज ठाकरे की जो इमेज खास तौर से उत्तर भारतीय बिहारियों के बीच में है, वो बीजेपी को बिहार में कहीं नुकसान ना उठाना पड़े, इसलिए ये अरेंजमेंट कहीं ना कहीं होती हुई बीजेपी की तरफ से ही दिख रही है कि एकनाथ शिंदे और राज ठाकरे साथ आ जाए और एकनाथ शिंदे को जो कोटे में बीजेपी अपनी सीटें देगी उनमें से वो राज ठाकरे को दे। और दूसरा जो मुख्य तौर पर यहाँ पर ये भी दिख रहा है, ये दोनों नेता साथ इसलिए भी आते हुए दिख रहे हैं क्योंकि उनको ऐसा लग रहा है कि आने वाले दिनों में बीजेपी की ताकत जिस तरह से बढ़ रही है पूरे महाराष्ट्र में, स्थानीय निकाय के चुनाव में वो मुंबई में तो गठबंधन एकनाथ शिंदे की पार्टी से कर लेगी, लेकिन ठाणे, नवी मुंबई या फिर उल्लासनगर, पालघर जैसी जो महानगर पालिका है बड़ी, वहां पर शायद वो अकेले दम पर चुनाव लड़ने की कोशिश करे। और अगर ऐसा होता है तो शिंदे के लिए ये अच्छा साबित नहीं होगा, इसीलिए वो एक ठाकरे ब्रांड अपने साथ चाहते हैं। और इसलिए मुझे लगता है कि एकनाथ शिंदे और राज ठाकरे कल जब मिले उसके पहले श्रीकांत शिंदे हो, संदीप देशपांडे जैसे जो एमएनएस के नेता है, इनके बीच में कई दौर की बातचीत हो चुकी है और उसके बाद ही कल ये दो नेता मिले। और आने वाले दिनों में मुख्य तौर पर कुछ समय लगेगा, उसके बाद इसका औपचारिक ऐलान हो सकता है। जी रौनक, आपने कहा कि कोई ठाकरे ब्रांड का नेता अपने साथ करना चाहते हैं एकनाथ शिंदे, और वो आपको नहीं लगता कि इसलिए भी जरूरी हो जाता है क्योंकि मुंबई में उद्धव ठाकरे की पार्टी स्ट्रांग है। भले ही विधानसभा चुनाव में उद्धव ठाकरे की पार्टी को नुकसान झेलना पड़ा, उनकी हालत काफ़ी खराब रही, लेकिन अगर मुंबई की बात करें तो मुंबई शहर में उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया था, लोकसभा में भी और विधानसभा में भी। और अब जहाँ तक मुंबई महानगर पालिका का सवाल है तो ऐसे में भी हो सकता है कि वो असर इन चुनाव में भी दिखे, और इसको देखते हुए राज ठाकरे को साथ में लेना शिंदे को फायदे का सौदा नजर आ रहा है। उनकी स्थिति मजबूत हो सकती है इससे। जी देखिए, निश्चित तौर पर सर ये बिल्कुल कहा जा सकता है कि दोनों को कहीं ना कहीं एक दूसरे का अगर साथ मिलता है तो इसका फायदा हो सकता है। एक तो जैसे आपने शुरुआत में जिस बात का विश्लेषण किया कि राज ठाकरे का 2014 के बाद से लगातार ग्राफ गिरता जा रहा है, ऐसे में उनकी पार्टी को सत्ता में रखना उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और विधानसभा चुनाव के प्रचार के दौरान भी राज ठाकरे ने अपने कार्यकर्ताओं को विश्वास दिलाया था कि इस विधानसभा चुनाव के बाद उनके कार्यकर्ता सत्ता धारी पार्टियों के साथ रहेंगे, यानी सत्ता में रहेंगे। लेकिन वैसा हो ना सका क्योंकि सीधे तौर पर कोई गठबंधन नहीं था और एक भी विधायक चुनकर नहीं आया। लेकिन अगर महानगर पालिका के चुनाव में वो शिंदे के साथ गठबंधन करते, एनडीए का हिस्सा होते, तो निश्चित तौर पर ये उम्मीद उनकी जग सकती है और इससे कार्यकर्ता, संगठन दोनों को फायदा होगा। तो दोनों के लिए ये फायदे का सौदा है। और बीजेपी भी चाहती है कि मराठी का मुद्दा हो, प्रांतवाद की जो बात लगातार राज ठाकरे करते रहे, या शिवसेना के भी करीबी ये मुद्दे रहे। तो अगर ये दोनों साथ आते हैं तो बीजेपी को भी बहुत ज्यादा कुछ विवादित मुद्दों पर अपने आप को डिस्टेंस करने के लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिल सकेगा। जी देखिए रौनक, ऐसा लगता है कि राज ठाकरे जो है वो किसी भी राष्ट्रीय पार्टी के लिए महाराष्ट्र में एक तरह से पॉलिटिकली अनटचेबल हो गए हैं। पहले जब इनकी पार्टी की स्थापना हुई थी तब भी ये बात हुई थी कि कभी ये कांग्रेस के साथ नहीं जा सकते। बीजेपी का, हालांकि इन्होंने कई चुनावों में बीजेपी का समर्थन किया, अभी बीते लोकसभा चुनाव में इन्होंने घोषणा कर दी कि मैं बिना शर्त समर्थन करता हूँ बीजेपी को, लेकिन इसके बावजूद बीजेपी उनको साथ लेने को तैयार नहीं है। और उसके पीछे मुख्य कारण है उनका उत्तर भारतीय विरोध। बीच में राज ठाकरे जो है उत्तर भारतीय विरोध की नीति से पीछे हट गए थे, उन्होंने हिंदुत्ववाद को अपना लिया था। 2020 में उन्होंने कहा कि मेरे डीएनए में हिंदुत्व है। उन्होंने अपनी पार्टी का जो चौरंगा झंडा था उसको भी भगवा झंडा में बदल दिया, अपने कार्यकर्ताओं से खुद को हिंदू जननायक कहलाने लगे और एक हिंदुत्व का चोला पहन लिया था। लेकिन अब वो फिर से मराठीवाद की बात कर रहे हैं। हमने देखा कि हफ्ते भर तक उनका आंदोलन चला था जहां पर उनके कार्यकर्ता बैंकों में जा रहे थे, हाउसिंग सोसाइटीज़ में जा रहे थे और जो मराठी नहीं बोल रहा था उसकी पिटाई कर रहे थे, उसको डरा धमका रहे थे। हालांकि
बाद में जब बीजेपी की ओर से निर्देश दिया गया तो उसके बाद उन्होंने अचानक उस आंदोलन को वापस भी ले लिया। लेकिन आपको लगता नहीं है कि ये राज ठाकरे को ये अब लग रहा है कि 2009 में उनको मराठी के मुद्दे ने फायदा पहुंचाया था, तो वही मुद्दा अब उन्हें 2025 में भी फायदा पहुंचा सकता है, लेकिन इसकी वजह से जो बड़ी पार्टियां हैं, जो राष्ट्रीय पार्टियां हैं, वो उनको साथ लेने को तैयार नहीं है? जी देखिए, यहाँ पर थोड़ा विश्लेषण इसको थोड़ा सा अलग तरीके से मैं करना चाहूंगा। दरअसल राज ठाकरे ने जिस तरह से पिछले दिनों हिंदुत्व की लाइन ली है, वो उनको ब्रॉडर लेवल पर निश्चित तौर पर उसका फायदा राज ठाकरे को मिल सकता है, और मुझे लगता है कि विधानसभा चुनाव में उनको मिला भी, कई उनके उम्मीदवारों को अच्छे खासे साइजेबल वोट भी मिले। लेकिन मुख्य तौर पर अगर देखें, जब लोकल चुनाव हो जाते हैं तो जो मराठी का मुद्दा है, खास तौर से इस एमएमआर रीजन में, आपको पता है कि एमएमआर रीजन में अब भी जो मराठी भावना वाली लोग हैं वो कहीं ना कहीं राज ठाकरे के साथ रहते हैं, और इसीलिए राज ठाकरे रह रहकर अपने उस मुद्दे को कहीं लोग भूल ना जाए, इसलिए इस तरह के आंदोलन करते रहते हैं। लेकिन जो दूसरा आपने कहा कि बीजेपी ने उनके आंदोलन को वापस लेने में बड़ी भूमिका निभाई, मैं यहाँ पे थोड़ा सा क्लियर करना चाहता हूँ कि एकनाथ शिंदे कैसे पिक्चर में आए, ये इस आंदोलन जिस तरह से राज ठाकरे ने वापस लिया उसको देखकर समझना चाहिए, क्योंकि उदय सामंत जो कि एकनाथ शिंदे की पार्टी के नेता है, उन्हें राज ठाकरे से बातचीत करने के लिए ऑफिशियल तौर पर भेजा गया था, और तुरंत उस बातचीत के बाद राज ठाकरे की तरफ से पत्र आता है कि वो अपना आंदोलन वापस ले रहे हैं। हमने आमतौर पर देखा है कि राज ठाकरे जिस तरह के नेता और जो आंदोलन छेड़ते हैं वो इतने जल्दी अपने आंदोलनों को वापस नहीं लेते। लेकिन मुझे लगता है कि राज ठाकरे और एकनाथ शिंदे को आने वाले दिनों में साथ आना है, तो उसके पहले जो मैसेजिंग की जरूरत होती है वो कहीं ना कहीं मैसेजिंग उदय सामंत की उस मीटिंग के बाद करने की कोशिश की गई। जी रौनक, बिल्कुल राज ठाकरे के अगर पूरे राजनीति को देखें तो देखिए 2005 तक वो शिवसेना में थे, तब वो हिंदुत्ववाद की बात कर रहे थे। उसके बाद 2006 में जब उन्होंने अपनी पार्टी बनाई एमएनएस, तो उन्होंने मराठीवाद का मुद्दा अपनाया और इसका उनको फायदा भी हुआ। 2009 के विधानसभा चुनाव में जब वो पहली बार उनकी पार्टी उतरी, तब उनको 13 सीटें हासिल हुई थी, लेकिन उसके बाद वो मुद्दा काम नहीं किया, और 2014 में हमने देखा कि वो 13 से सिमट कर सिर्फ 1 सीट पर आ गए थे, और उसके बाद के चुनाव में भी 1 सीट पर, और आज उनकी हालत जो है एक शून्य पार्टी की है। शून्य सांसद, शून्य विधायक, और नगर सेवक भी हम कह सकते हैं कि शून्य है, शून्य पार्षद भी है, क्योंकि अब चुनाव हुए नहीं हैं और जो पिछली महानगर पालिका का कार्यकाल था वो भी खत्म हो गया है। तो ऐसे में एक बड़ा अस्तित्व का संकट राज ठाकरे की पार्टी के सामने है कि उनको अपनी पार्टी फिर से अगर खड़ी करनी है तो इस बीएमसी चुनाव में, जो जल्द चुनाव होने जा रहा है, अभी तक हालांकि उसकी तारीखों के ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि अगले चंद दिनों में, हो सकता है महीने 2 महीने में ही जो है तारीखों का ऐलान हो जाए, और फिर ये एक सबसे बड़ी परीक्षा होगी और ये एक बड़ा मौका भी होगा राज ठाकरे के लिए कि वो फिर से अपने आप को महाराष्ट्र के राजनीतिक परिदृश्य में पेश कर सकें। अब एक बड़ी खबर आ रही है, आइए चलते हैं विकास भदौरिया के पास और जानते हैं कि क्या खबर आई है। कोर्ट से है, वक्फ कानून के खिलाफ याचिकाओं पर सुनवाई जारी है। सुप्रीम कोर्ट ने 73 से ज़्यादा याचिकाओं को क्लब करके उसकी सुनवाई शुरू की है। चीफ जस्टिस के कोर्ट नंबर 1 में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। सुप्रीम कोर्ट में वक्फ कानून पर सुनवाई जारी है, और इस वक्त जो हलचल है सुप्रीम कोर्ट के भीतर, कोर्ट नंबर 1 में जो सुनवाई के दौरान हो रहा है, वो बातें हम आपके सामने रख रहे हैं। मुख्य न्यायाधीश संजीव खन्ना ने कहा है कि हम सबको नहीं सुन सकते, इसलिए एक साथ सुना जा रहा है। वहाँ पर वकीलों की पूरी फौज है। जो चैम्बर है कोर्ट नंबर 1 सुप्रीम कोर्ट का, वो खचाखच भरा हुआ है। वक्फ कानून के खिलाफ फिलहाल याचिकाओं पर सुनवाई चल रही है। तो वक्फ पर जो याचिकाएं सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की गई हैं, जो सुनवाई से जुड़ा हुआ जो भी अपडेट होगा, सबसे पहले आप एनडीटीवी पर हासिल करेंगे। लेकिन अगली खबर के लिए हम चलते हैं सीधे मनोरंजन भारती के पास। धन्यवाद विकास। अब बात करते हैं बिहार की। बिहार में 2 गठबंधन है, जैसा कि आप जानते हैं। एक एनडीए है जिसके चेहरे पर कोई शक नहीं है, कह दिया गया है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही एनडीए का चेहरा होंगे, चुनाव में उन्हीं के नेतृत्व में लड़ा जाएगा। लेकिन दूसरा गठबंधन जो है महागठबंधन, उसके चेहरे को लेकर के अभी तक
कोई गेस्ट नहीं, जो कोई चेहरा तय नहीं किया गया है। अब आपको बता दूं कि इस पर लगातार महागठबंधन की बैठकें हो रही है। एक बैठक कल दिल्ली में हुई जिसमें कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे साहब मौजूद थे, राहुल गांधी थे, तेजस्वी थे और बाकी नेता भी थे। लेकिन एक मीटिंग जो है वो महत्वपूर्ण मीटिंग है, वो कल यानी गुरुवार को पटना में होने वाली है। और पटना की इस बैठक में जो महागठबंधन के बाकी घटक दल हैं, कांग्रेस तो होगी उसमें, आरजेडी भी होगी, लेकिन वामपंथी दलों के 3 पार्टियां सीपीआई, सीपीआईएम और माले, ये तीनों पार्टियां भी होंगी। और साथ में 2 नए घटक दल भी उस बैठक में होंगे, जो कि हैं मुकेश सहनी वीआईपी पार्टी के और पशुपति पारस जो कि चिराग पासवान के चाचा हैं। तो इस बैठक में अब ये तय किया जाएगा कि आगे की रणनीति कैसे बनाई जाती है, क्योंकि अभी तक नेता का ऐलान होना है। आरजेडी चाहती थी कि नेता का ऐलान कर दिया जाए, उस पर फिलहाल कहा गया कि पहले बाकी घटक दलों से बात कर लीजिए। खड़गे साहब जो कांग्रेस के अध्यक्ष हैं वो 19 और 20 को बिहार के दौरे पे हैं। हो सकता है उसके बाद कोई बड़ी रैली की जाए जिसमें तेजस्वी के नाम का ऐलान हो। कांग्रेस जो है पिछले बार 70 सीटों पर लड़ी थी, जीती थी केवल 19। तब से कहा जाने लगा यदि कांग्रेस का स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा, थोड़ा अच्छा होता तो महागठबंधन की सरकार बन सकती थी। अभी जो है असली पेच फंसेगा जब सीटों का बंटवारा जब होगा, तब पचेगा पेच। तो अब हमारे साथ आरजेडी के प्रवक्ता सुबोध मेहता साहब जुड़ गए। मेहता साहब, सबसे पहले बात, क्या दिक्कत थी तेजस्वी के नाम की घोषणा कल दिल्ली में कर दी जाती? देखिए मनोरंजन जी, दिक्कत कोई नहीं है। जैसा कि हम जानते हैं कि पहले भी तेजस्वी जी के नेतृत्व में ही लड़ा गया था, 15 में भी और 20 में भी, तो दिक्कत कोई नहीं है। लेकिन बड़ी पार्टी होने के साथ साथ हमारी जिम्मेदारी है, और बिहार की जनमानस जिस तरीके से 20 साल में त्रहिमाम कर रही है, तो ये जिम्मेदारियां बढ़ जाती है। सबको एक प्लेटफॉर्म पे लाके कंसेंसस बनाकर ही कोई काम करना अच्छा होता है। तो ये हमारा सोच था कि जो बड़ी पार्टी होने के साथ साथ जो दायित्व हमें जो मिली है 15 में और 20 में, और जो 25 में जो जनता ने माना है कि तेजस्वी यादव ही जनता के मुख्यमंत्री हैं, तो इसी दायित्वों को सही तरीके से हम निर्वहन करें, इसी को लेके जो है लगातार बैठक कब चलेगी। लेकिन और बैठक के बाद कल कितना अच्छा मौका था। देखिए, खड़गे साहब भी थे, राहुल गांधी भी थे, तेजस्वी भी थे, जो बिहार के कांग्रेस के अध्यक्ष वो भी थे, आपके 2 राज्यसभा के सांसद भी थे। अब 2 बड़ी पार्टियां तो थी कल, जो करीब 100 से ऊपर सीट लड़ती हैं और एक जो है 60-70 सीटें लड़ती हैं 243 में। तो इन दोनों में जब बात हो गई थी तो कल ही कह दिया जाता है प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कि तेजस्वी ही महागठबंधन के नेता हैं और इन्हीं के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा। ये उतनी बड़ी बात तो थी नहीं। मनोरंजन जी, देखिए, हम लोग लगातार हम लोगों का ये मानना है कि चीफ मिनिस्टर का फेस कोई मुद्दा है ही नहीं। मुद्दा है कि नीतीश कुमार की जो कुशासन की जो नीति रही है, इनके जितने भी फ्लैगशिप प्रोग्राम रहे हैं, चाहे कृषि रोड मैप हो, 7 निश्चय हो या जल जीवन हरियाली हो, व्यापक भ्रष्टाचार, लगभग 4 दर्जन भ्रष्टाचार के जो है केसेस जो है अभी इन लोगों पे चल रहे हैं। और गवर्नेंस की अगर हम बात करते हैं तो लगभग 65,000 हत्याएं बिहार में हो गई है पिछले 20 साल में। 25,000 के आसपास जो है महिलाओं के साथ बलात्कार हो गया है। सुबोध जी, मुद्दा मुझे लगता है असली पेज जो है, जो वो टिकट जो सीट बटेगा तब होगा। आप क्या चाहेंगे? कांग्रेस क्या 70 से कम सीटों पर चुनाव लड़े? क्या चाहेंगे कि थोड़ी सीटें जो है वाम दलों को अधिक दिया जाए? अब मुकेश सहनी भी आएंगे, उनको भी सीट दी जाएगी, थोड़ी सीट पशुपति को भी दिया जाएगा। तो क्या ये कटेगा कांग्रेस के कोटे से? देखिए मनोरंजन जी, सीट शेयरिंग और खासकर जो नंबर ऑफ सीट कौन कितना लड़ेगा, ये कोई मुद्दा है ही नहीं। जैसा कि मैं कह रहा हूं कि जो मुद्दा है वो नरेंद्र मोदी जी का जो नागपुर से चलने वाले मैं भी, अब सुबोध जी, मैं भी बिहार से हूँ, मुद्दा मुझे पता है। मैं असली आप मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे। मैं कह रहा हूँ एक बहुत बड़ा मुद्दा था कि कल आसानी से कर दिया। मैं दिन भर था उस मीटिंग में, इसलिए मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ। और उसके बाद जो ऑफ द कैमरा ब्रीफिंग भी उसमें भी था, तेजस्वी यादव के साथ 1-1.5 घंटे हम भी वहाँ पे बैठे हुए थे। तो लेकिन ये कोई उतनी बड़ी बात नहीं थी कि इसको टाल दिया जाए। अब ये कहा जा रहा है कि कांग्रेस अध्यक्ष जाएंगे 19-20 को, वो उसके बाद हो सकता है, या फिर कोई बड़ी रैली प्लान की जाएगी। अरे भाई, इसमें इतना क्या दिक्कत है? जब खड़गे साहब, राहुल गांधी, तेजस्वी थे तो उसी समय घोषणा हो जाती। इसको क्यों टाला जा रहा है? मनोरंजन जी, देखिए 2015 में भी और 2020 में भी
जिस तरीके से घोषणा हुई थी ठीक उसी प्रकार से यहाँ 2025 में भी होगा। अभी शुरुआती दौर में मीटिंग स्टार्ट हुई है और जैसा कि मैंने बोला कि हमारा कर्तव्य बहुत बड़ा है। बड़ी पार्टी होने के साथ साथ बिहार के जनमानस के आशा है तेजस्वी प्रसाद यादव जी, इस आशा को सही तरीके से हम जो है इसको अमली जामा पहनाएं, ताकि जो है किसी भी तरीके का मनमुटाव या कोई गलत परसेप्शन ना चला जाए। चलिए ये अच्छा जवाब है। ये आपने ईमानदारी से अब आपने बात करी। दूसरा सवाल ये है कि देखिए पिछले जो चुनाव के आंकड़ों को देखें तो आरजेडी 75 पे जीती थी, बीजेपी 74 पे, जेडीयू के पास 43 सीटें थी, कांग्रेस के पास 19 सीटें थी। अब इस आंकड़ों को देखें तो आप सबसे बड़ी पार्टी होने के बाद भी आपकी सरकार नहीं बनी। सब लोगों ने कहा कि कांग्रेस का स्ट्राइक रेट अच्छा होता तो बन जाता, लेफ्ट का स्ट्राइक रेट अच्छा था, इसलिए इस बार आप मुकेश सहनी को लेकर के आ रहे हैं कि वो पिछली बार एनडीए के खाते में थे। इस पे आप क्या कहेंगे कि क्या महागठबंधन भी उन छोटे छोटे कास्ट को इकट्ठा कर रही है ताकि नंबर्स पूरे हो सकें इस बार? मनोरंजन जी, मैं कह रहा हूं कि महागठबंधन इंडिया अलायंस का 2024 का भी इलेक्शन देखिएगा, हम लोगों का जो सोच था बहुजन हिताय बहुजन सुखाय, जो बात अशोक के चक्र में जो है वही संविधान का प्रतीक है और संविधान के प्रतीक को जो अशोक के चक्र है उसको धूमिल किया जा रहा है भारतीय जनता पार्टी के द्वारा। तो इस मुद्दे को लेकर हम लोग आए थे और सब समावेशी तरीके से ही, जैसा कि मैंने बोला कि जो हमारा थीम था वेलफेयर ऑफ ऑल इज हैप्पीनेस ऑफ ऑल, उसी थीम के साथ हम लोग जो है सीट अलायंस भी करेंगे और जो नीति और नीयत हमारी रहेगी महागठबंधन की इंडिया अलायंस की, वो इसी के तर्ज पे है। वहीं दूसरी तरफ आप देखिए 14 तारीख का ही दिन था, अम्बेडकर जी की जयंती थी, जहाँ पे पारस जी उनके पुराने एलआई है। अम्बेडकर जी कहा करते थे सोशल डेमोक्रेसी जो है बिना सोशल डेमोक्रेसी के पॉलिटिकल डेमोक्रेसी नहीं हो सकता है। तो पारस जी को बहुत लेट समझ में आया कि सोशल फैब्रिक्स को इन्होंने बिगाड़ा है भारतीय जनता पार्टी ने, घर से लेके पार्टी तक इन्होंने तोड़ा, यहाँ कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक तोड़ा, कश्मीर में मुफ्ती जी तो के साथ इसका किया, मतलब ये हुआ, बादल जी के इसका साथ मतलब किया। ये हुआ कि कल की बैठक में मुकेश सहनी तो आपके पुराने एलाइज हैं जो कि लोकसभा चुनाव में भी थे, और अब पशुपति पारस भी होंगे कल की बैठक में, लेफ्ट पार्टी और कांग्रेस के अलावा, ये तय हो गया है। मनोरंजन जी, जैसा मैंने बोला, लड़ाई बिहार में दो धरे में बटी हुई है। एक धरा है पाटलिपुत्रा की जो अस्मिता है, पाटलिपुत्रा के जो मूल्य है, जो संविधान के मूल्य है, और दूसरी तरफ जो लड़ाई है वर्चस्वादी नीति है जो नागपुर से चलती है। तो लड़ाई पाटलिपुत्रा और नागपुर के बीच में बटी हुई है, तीसरा कोई फैक्टर ही नहीं है। इस कारण से ना चीफ मिनिस्टर के फेस पे कोई मुद्दा है और न ही जो है मुद्दा एक है कि वर्चस्वादी नीति को, कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को जो उखाड़ा है उसको हम लोग उखाड़ फेंके। सुबोध जी, निगाहें रहेंगी कल के मीटिंग में और उसके बाद आने वाली मीटिंग में कि, लेकिन क्योंकि असली जो है मामला फंसने वाला है सीटों के बंटवारे को लेकर के। और अब यूपी की खबरों के लिए पंकज जी के पास चलते हैं। यूपी पुलिस ने आज से एक स्पेशल ऑपरेशन शुरू किया है। नाम है उसका ऑपरेशन अफसा। अफशा अंसारी यानी माफिया डॉन रहे मुख्तार अंसारी की पत्नी अफशा अंसारी। यूपी पुलिस ने 29 मोस्ट वांटेड अपराधियों की एक लिस्ट बनाई है, उसमें अफशा का नाम सबसे टॉप पर है। अफशा अंसारी के लिए यूपी पुलिस ने एक नेटवर्क बनाया है और कहा कि जो भी उसके बारे में जानकारी देगा उसको इनाम दिया जाएगा, उसका नाम गोपनीय रखा जाएगा। मुख्तार अंसारी की मौत पिछले साल हो गई थी जब वो जेल में बंद था। जनवरी 2023 से ही अफशा अंसारी फरार चल रही है, उसे अब भगोड़ा घोषित कर दिया गया है। आरोप है कि अफशा अंसारी मुख्तार जब जेल में था तो उसकी गैर मौजूदगी में उसका गैंग वही चला रही थी। अब से ठीक 2 साल पहले यानी 15 अप्रैल 2023 की बात है, जब माफिया डॉन अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ, जो खुद भी समाजवादी पार्टी से विधायक रहा था और इन दोनों पर बीएसपी के विधायक राजू पाल की हत्या का आरोप था, दोनों को गुजरात की जेल से लाया गया था प्रयागराज और फिर उसका मेडिकल कराने के लिए मोतीलाल नेहरू अस्पताल लाया जा रहा था। उस वक्त मैं भी वहीं था। अचानक रात के 10 बजे कुछ लोग पत्रकार बनकर आए और इन दोनों की हत्या कर दी गई। अब इस हत्या के बाद से अतीक अहमद की परिवार की 3 महिलाएं, अतीक अहमद की पत्नी जो है वो, अशरफ की पत्नी जैनब
और साथ ही अतीक अहमद की बहन नूरी, ये तीनों फरार चल रहे हैं। इनके लिए 6 राज्यों में एसटीएफ और यूपी पुलिस ने रेड किया, लुकआउट नोटिस जारी किया गया है और इन पर भी अलग अलग तरीके के इनाम रखे गए हैं। साथ ही अतीक अहमद का शार्प शूटर गुड्डू मुस्लिम ये भी फरार चल रहा है, जिस पर 5 लाख रुपए का इनाम है। मुझे याद है जब मुख्यमंत्री बने थे योगी आदित्यनाथ यूपी के, तब गोरखपुर में अपनी पहली एक सभा में उन्होंने एक बयान दिया था कि अब यूपी में अपराधियों की जगह जेल में होगी या फिर ऊपर। एसटीएफ ने इस दौरान कड़ी कार्रवाई की, लेकिन ये जो महिला अपराधी हैं 3, मुख्तार अंसारी की पत्नी, अतीक अहमद की पत्नी, अशरफ की पत्नी और अतीक की बहन, ये चारों आखिर कहाँ गई? आखिर यूपी पुलिस और एसटीएफ की पकड़ में ये चारों महिलाएं क्यों नहीं आ रही हैं? क्या इन्हें आसमान निकल गया फिर जमीन खा गई? आज बात करते हैं यूपी के डीजीपी रहे विक्रम सिंह साहब से। विक्रम सिंह साहब हमारे साथ जुड़ रहे हैं, वो खुद ही यूपी के डीजीपी रहे हैं, एसटीएफ के भी अगुवा रहे हैं। नमस्कार पंकज जी, मेरी आवाज आ रही है? विक्रम सिंह साहब, आपको आवाज मिल रही है? आपकी आवाज बहुत अच्छी मिल रही है। बिल्कुल, मेरी आपकी आवाज बहुत बुलंद है बॉस। धन्यवाद धन्यवाद। मुझे एक बात बताइए, जिस एसटीएफ के बारे में ये कहा जाता है और यूपी की योगी सरकार के बारे में कहा जाता है कि शायद ही कोई ऐसा दिन हो जहां कहीं इनकाउंटर ना हो, उनके बारे में ठोको नीति कही जाती रही है, बहुत सारी चीज़ें कही जाती है। ये जो 3 महिला, एक अतीक अहमद के परिवार से जुड़ी हुई और मुख्तार अंसारी की पत्नी अफसा, ये आखिर कहाँ ऐसी बात हो रही है? 6 राज्यों में टीम गई, एक लोकेशन भी मिला था मुख्तार की, माफ़ कीजिएगा, अतीक अहमद की पत्नी का, कि उड़ीसा में है, लेकिन क्यों ये पकड़ से दूर है? क्या वजह हो सकती है? आदरणीय पंकज जी, इसका उत्तर मुझसे अच्छा आप दे सकते हैं। आपकी जो पकड़ कानून व्यवस्था और अपराध और अपराधियों पर है, उससे हम लोग प्रेरणा लेते हैं और सीखते हैं। अब इसके बाद मैं ये बताना चाहूंगा, ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। आप याद करें कि जब खादिम शूज का एनकाउंटर हुआ था कोलकाता में एसटीएफ ने, तो अर्चना शर्मा नाम की मॉडल वो भूमिगत हो गई और आज तक उसका पता नहीं लगा अर्चना शर्मा कहां चली गई। दूसरा, ब्रजेश सिंह गिरोह के त्रिभुवन सिंह थे, वो भी 10 साल और मेरे कार्यकाल में उनकी गिरफ्तारी हुई थी, लेकिन उसके लिए तमाम प्रयास किए गए, तब जाकर के त्रिभुवन सिंह गिरफ्तार हुए। आपने जिन आरोपियों का नाम बताया है, अपराधियों का नाम महिला अपराधियों बताया है, ये सामान्य अपराधी नहीं है, इनकी संपत्ति हजारों करोड़ की है। अब ये संपत्ति, विकल्प 1, क्या ये संपत्ति इनके लिए विपत्ति बन गई है? विपत्ति बन गई कहीं ऐसा तो नहीं कि जब देखा मुख्तार, अतीक और अशरफ ये इनकी मौत हो गई है तो हजारों करोड़ की लूट के लिए लोगों ने इन्हीं को ही निपटा दिया हो। इसकी संभावना 1 है। संभावना नंबर 2, बांग्लादेश, दुबई, नेपाल या कहीं और पलायन, या पूरी आइडेंटिटी का ट्रांसफॉर्मेशन अपना बदल करके। आप याद करें, बबलू श्रीवास्तव ने भी अपनी पूरी आइडेंटिटी ट्रांसफॉर्म करके सिंगापुर में सीबीआई ने उसको पकड़ा था, जब सिंगापुर पुलिस ने उसको इंटरपोल के जरिए आपको दिया था। तीसरा विकल्प यह है कि ये तब तक लाई लो करे, लेकिन मैं ये चाहूंगा, जब कभी आपने दावे किए हैं, आप कभी कामयाब नहीं हुए हैं। ऐसा ऑपरेशन जब चलता है तो बायां हाथ नहीं जानता है दाहिना क्या कर रहा है। आपका चैनल, आपके सूत्र, ये हजारों करोड़ की मालकिनें हैं। पहले तो ये पता लगा ले इनकी संपत्ति इनके नाम या क्लोज बेनामीदार कौन है और उसका लाभ कौन ले रहा है। जाहिर है इनका परिवार है। इनके परिवार के ऊपर अगर वांछित और होशियारी से, अब चूंकि घोषणा हो गई है कि हमने अभियान चलाया है, अब ये मान के चलिए कि अगर आप में कोई कामयाबी की संभावना भी थी, भगवान करे मैं गलत हूं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि घोषणा के बाद पंकज जी हमने को कभी कामयाबी मिली है। ये बिल्कुल ही जैसे मैन ईटिंग टाइगर जंगल में रहता है कि वो जान नहीं पाता है कि कोई वो किधर जाएगा, किसके ऊपर आक्रमण करेगा, क्या करेगा। पेड़ के ऊपर है, पेड़ के नीचे है, नदी के किनारे है या झाड़ी में है। इस तरीके से ये ऑपरेशन, ये शातिर दिमाग के, बहुत ही ज्यादा कुटिल बुद्ध के ये अपराधी हैं। इसलिए इनके ऊपर भी आपको कम से कम जो सर्विलेंस टूल्स हैं वो एआई और मशीन लर्निंग वाले होने चाहिए। इनके यहाँ आपको इनके पहले देखने चाहिए कि संपत्ति, सारा खेल संपत्ति का है। उस संपत्ति में बेनामीदार कौन है, उसका किराया, उसकी फसल, उसका लाभ, उसका लाभांश वो कौन ले रहा है, और जो ले रहा है उससे पूछा जाए भाई आपका किसके लिए ले रहे हैं, और ले रहे हैं तो क्यों ले रहे हैं। जी पंकज जी। सिंह साहब, अभी आपने एक बात कही कि हो सकता है कि ये जब तीनों फरार चल रही हैं, सिंह साहब एक चीज बीच में थोड़ा सा मैं वो कर रहा था, तो फरार जब चल रही हैं तो इस दौरान इनकी हत्या भी हो गई होगी, आप ऐसा कह रहे हैं? संभावना, मैं कह रहा हूं संभावना। जब करोड़ों का मामला रहता है
तो ये भी उसमें शातिर दिमाग के लोग हैं कि अब अगर इनको, क्योंकि ये भी मानने को तैयार है कि ये जो भी महिलाएं हैं कितनी भी शातिर क्यों ना हो, अतीक, अशरफ और मुख्तार की बराबरी नहीं कर सकती हैं। तो विश्वास करके इन्होंने अगर किया होगा, हो इसकी भी संभावना होती है कि इनकी हत्या भी हो सकती है। मैं एक संभावना कह रहा हूं, और जब आप विवेचना करते हैं तो प्रत्येक संभावना, प्रोबेबिलिटी पे आप पॉसिबिलिटी 1, पॉसिबिलिटी 2, पॉसिबिलिटी 3 इसके हिसाब से काम करते हैं। अब इसका टेस्ट कैसे होगा कि मर चुकी हैं या जीवित हैं, इसके टेस्ट क्या है? इसके कुछ टेस्ट होते हैं। इसके टेस्ट ये होते हैं कि उनकी संपत्ति का लाभांश किसके पास जा रहा है, उनके रिलेशंस, और उनके पास किसी तरह का कोई खतो किताबत तो कर खुलेआम होता है, लेकिन बाकी जो चैनल ऑफ कम्युनिकेशन होते हैं, क्या किसी भी चैनल ऑफ कम्युनिकेशन से, आप पंकज जी, मैं बताना नहीं चाहूंगा, ऐसे रोग एप्स आ गए हैं मार्केट में जी, पुलिस और एसटीएफ भी उसके माध्यम से पता नहीं लगा सकती है। लेकिन जैसे उसामा बिन लादेन पकड़ा गया था मुखबिरी से, ये भी जब पकड़ी जाएंगी तो मुखबिरी से ही पकड़ी जाएंगी। सिंह साहब, बीच में एक बड़ी खबर आ रही है, इसीलिए थोड़ा सा हम दूसरे चलते हैं, विकास के पास चलते हैं, उनके पास कोई बड़ी खबर आ रही है। शुक्रिया पंकज आपका। वक्फ कानून के खिलाफ याचिकाओं पर सुनवाई जारी है। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त ये सुनवाई चल रही है। सीजीआई ने कहा कि हम सबको नहीं सुन सकते, समय कम है। मुख्य बातें जो सीजीआई की तरफ से कही गई हैं सुनवाई के दौरान, वो भी हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन सुनवाई के दौरान कपिल सिब्बल ने कहा है कि वक्फ कानून धार्मिक मामलों में दखल है, संविधान के अनुच्छेद 26 का उल्लंघन है। ये कपिल सिब्बल ने सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट में कहा है। इस वक्त जो सुनवाई चल रही है उसमें लगातार कपिल सिब्बल सीजीआई के सामने अपनी बातें रख रहे हैं। उन्होंने कहा कि देश में मुसलमानों की आस्था का संसदीय अतिक्रमण हुआ है। ये कपिल सिब्बल ने सुनवाई के दौरान कहा है। वक्फ कानून के जरिए आस्था में हस्तक्षेप की कोशिश की जा रही है, ये भी कपिल सिब्बल ने सुनवाई के दौरान कहा है। अभी जो सुनवाई चल रही है उसमें यह भी कपिल सिब्बल ने कहा कि जो एएसआई संरक्षित प्रॉपर्टी हैं उनमें सरकार हस्तक्षेप कर सकती है। लेकिन सीजीआई ने कहा कि ऐसे एक मामले में जामा मस्जिद आपके पास है, एएसआई संरक्षित है, लेकिन उसके स्वरूप को नहीं बदला गया है। प्रशांत हमारे साथ इस खबर पर और ज़्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। प्रशांत, सुनवाई लगातार जारी है, क्या कुछ हो रहा है इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में? जी देखिए विकास, जब सुनवाई की शुरुआत हुई तो आज चीफ जस्टिस ने सबसे पहले कहा कि आपने जो बताया अभी दर्शकों को कि वो सबको नहीं सुन सकते, लिहाजा उन्होंने कहा कि हम नाम लेकर बताएंगे। और पहला सवाल उन्होंने पूछा कि हमें सुनना चाहिए या इसे हाई कोर्ट को भेजा जाए। तो सबसे पहले अब इसी बात पर सुनवाई हो रही है, लेकिन उसके बाद कपिल सिब्बल ने कहा कि वो सबसे वरिष्ठ वहाँ पर हैं तो उनको सबसे पहले सुना जाए। उसके बाद कपिल सिब्बल ने लगातार 4-5 बड़े पॉइंट उठाए हैं जो पहले से ही इस बिल के जो खिलाफ हैं, जो लोग जो पार्टियां वो इन बिंदुओं को रख रही है। कपिल सिब्बल ने सबसे पहले कहा कि इस तरह के कानून कैसे बना सकती है संसद जो कि इनहेरिटेंस के मामले में हस्तक्षेप करती है। तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि हिंदू कोड बिल भी संसद ने बनाया था और वो इसी मामले में था। दूसरा कपिल सिब्बल ने एक बड़ा जो मुद्दा उठाया वो ये कि जो एएसआई प्रोटेक्टेड जो मॉन्यूमेंट्स होते हैं वो क्या उस पर वक्फ का अधिकार हो सकता है, क्योंकि कई ऐसे करीब 250 ऐसे मॉन्यूमेंट्स हैं देश में जो पहले एएसआई प्रोटेक्टेड थे लेकिन उस पर वक्फ में अपना दावा भी किया था। उसमें जो औरंगज़ेब का जो मकबरा है औरंगाबाद में, जिस पर बहुत राजनीति भी हो रही है, वो भी एक उस मॉन्यूमेंट्स में शामिल है। इसके अलावा जामा मस्जिद जो आगरा का है उस पर भी वक्फ ने दावा किया था जो कि पहले से एएसआई प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है। तो ये सवाल भी उठाया है। और इसके अलावा भी 3-4 और बड़े मुद्दे उठाए हैं कपिल सिब्बल ने। उन्होंने ये भी कहा कि जो कलेक्टर को इतना बड़ा अधिकार दिया गया है, कलेक्टर राज्य का अधिकारी होता है, उसको इतना बड़ा अधिकार दिया जाए कि वही तय करे कि वक्फ की संपत्ति है या नहीं है, ये संविधान के खिलाफ है। ये जो निजी मामले हैं धर्म के, उसमें हस्तक्षेप है। और इसी संदर्भ में उन्होंने ये भी कहा कि जो पूरा वक्फ का कानून है वो जो संविधान की धारा 26 है, जिसमें किसी धर्म विशेष को, धर्म के समुदाय को अपनी धार्मिक आस्था को फॉलो करने का, उसको ऑर्गेनाइज करने का अधिकार होता है, वो ये जो पूरा कानून है संविधान की धारा 26 जो कि मूल अधिकार में, फंडामेंटल राइट्स में आता है,
उसके खिलाफ है। तो कई मुद्दे कपिल सिब्बल ने उठाए हैं, अब उसी पर सुनवाई हो रही है। चीफ जस्टिस लगातार उनसे कुछ सवाल पूछ रहे हैं। उन्होंने जामा मस्जिद जो दिल्ली का है उसका भी उदाहरण दिया और कहा है कि उसका स्वरूप नहीं बदला गया है। बिल्कुल प्रशांत, और जो मुख्य बातें कही हैं वो आपने रखी, लेकिन सुनवाई के शुरुआत में ही चीफ जस्टिस ने कहा कि इस मामले को हमें सुनना है या नहीं सुनना है या हाईकोर्ट ट्रांसफ़र करना है, पहले हमें ये तय करने दीजिए और आप अपनी मुख्य बातें रखिए क्योंकि समय की कमी है। और इसी सिलसिले में कपिल सिब्बल लगातार सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के सामने अपनी बातें रख रहे हैं। इस खबर पर जो भी अपडेट होगा प्रशांत के थ्रू हम सबसे पहले प्रशांत के जरिए आप तक पहुंचाते रहेंगे। एनडीटीवी में खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। फिलहाल जो अपडेट है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट में वक्फ कानून के खिलाफ जो याचिकाएं दाखिल की गई थी उन सभी याचिकाओं को क्लब करके इस समय सुप्रीम कोर्ट ये तय कर रहा है कि इन याचिकाओं को सुप्रीम कोर्ट में सुना जाए या हाई कोर्ट भेज दिया जाए। फिलहाल छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, फौरन हाजिर हों।